हेलो दोस्तों, आपको मेरा चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है 30K के अंडर सबसे बेस्ट पीसी कौन सा कंपोनेंट से बनाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे विनती करूंगा कि लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले है हमारा HDD मतलब हार्ड ड्राइव, जो ये है दोस्तों हम लोगों का हार्ड ड्राइव, जो कि है WD की ग्रीन 500 GB वाला डेस्कटॉप वाला। तो इसका फ्लिपकार्ट में प्राइस है 1539 रुपया। इससे सस्ता आपको अमेज़ॉन से नहीं मिल सकता है, तो आप अमेज़ॉन में चेक करके परचेज़ कर सकते हैं। इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। उसके बाद है हम लोगों का ग्रीन WD की SATA SSD, जो कि है 120 GB की। इसका फ्लिपकार्ट में प्राइस है 1770 रुपया। आपको इसका अमेज़ॉन में लो प्राइस में मिल जाएगा, तो आप इसका अमेज़ॉन में से परचेज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा Asus Prime H310 MER 2.0, जो कि इसमें सपोर्ट करता है M.2। तो इसका फ्लिपकार्ट में दाम है 5399 रुपया। आपको इसका अमेज़ॉन में लो प्राइस में मिल जाएगा, तो आप इसको अमेज़ॉन में भी चेक कर सकते हैं। इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। उसके बाद नेक्स्ट हमारा है प्रोसेसर, जो कि पीसी का ब्रेन होता है। यह प्रोसेसर इंटेल पेंटियम गोल्ड G40 और 5420 है, जो कि LG A1151 सॉकेट में आता है। इसको 2 कोर्स 4 थ्रेड्स और 4 MB स्मार्ट केस वाला है। इसका प्राइस फ्लिपकार्ट में 4982 रुपया है, जो कि आपको अमेज़ॉन में लो प्राइस में मिल सकता है, तो आप अमेज़ॉन में चेक करके परचेज कर सकते हैं। इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। यह है PSA, जो कि आर्टिक्स 500 वाट वाला है, सुपर साइलेंट गेमिंग पीसी SMPS। इसका अमेज़ॉन में ही आपको मिलेगा। इसका अमेज़ॉन में प्राइस है 2199 रुपये, यानी 2200 रुपया। उसके बाद नेक्स्ट कंपोनेंट है हमारा कैबिनेट। चिप्ट्रॉनिक्स का X410B मिड टावर ATX कैबिनेट है। इसमें आपको 3.0 एक USB कनेक्टर मिलेगा और भी 2.0 का मिलेगा। इसको आपको अमेज़ॉन में 2100 रुपया में मिल जाएगा, फ्लिपकार्ट में भी 2100 रुपया में मिल जाएगा। दोनों जगह में सेम है, इसलिए आप कहीं से भी परचेस कर सकते हैं। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। उसके बाद है हमारा रैम, जो कि है अडाटा की गेमिंग DDR4 8GB सिंगल स्टिक। इसका 3200 मेगाहर्ट्ज़ है, जो कि अमेज़ॉन में में भी इसका प्राइस 2100 है, फ्लिपकार्ट में भी 2100। तो आप कहीं से भी इसका परचेस कर सकते हैं। आपको ये सब ऑफलाइन मार्केट में लो प्राइस में मिल जाएगा, आप ऑफलाइन में भी परचेस कर सकते हैं। उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। उसके बाद है हमारा मॉनिटर, जो कि है जेब्रॉनिक्स का 18.5 इंच HD LED बैकलाइट मॉनिटर है। इसका प्राइस फ्लिपकार्ट में 4460 रुपया है, जो कि अमेज़ॉन में आपको लो प्राइस में मिल जाएगा। इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से परचेस कर सकते हैं। चलिए अब आते हैं आपका मदरबोर्ड के फंक्शन के बारे में जानते हैं। तो चलिए चलते हैं। सबसे पहले Asus Prime H310 में देख सकते हैं, इसमें सपोर्ट CPU में जो हमने प्रोसेसर चूज़ किए हैं उसका लिस्ट में नाम है, तो आप ले सकते हैं उस पेंटियम प्रोसेसर को। उसके बाद है इसमें देख सकते हैं आप एक LED भी है मदरबोर्ड में, जो कि बहुत कूल लगता है। उसके बाद आप देख सकते हैं इसमें अल्ट्रा फैक्स कनेक्टिविटी है और अपग्रेड टू यूनिवर्सल ऑडियो भी है। आप देख सकते हैं 5 गुना प्रोटेक्शन है इसमें। इसके बाद इसका पोर्ट के बारे में बोलें तो VGA केबल एक है, HDMI पोर्ट है 3.0, 2 है, लैन कार्ड है 2.0x2 है, ऑडियो आउटपुट है, PCI 3.0 है, ऑडियो फीचर है। उसके बाद इसमें DDR4 रैम सपोर्ट करता है, जो कि अडाटा की चूज़ किया है हमने। इसमें 8 जनरेशन और 9 जनरेशन तक सपोर्ट करता है। जैसे 11 हमने सॉकेट चूज़ किया था वही वाला। 4 गुना SATA केबल है, SATA पोर्ट है और 2 गुना M.2 सपोर्ट है। इसमें इंटेल का H310 चिपसेट है। 2 गुना फ्रंट USB 3.1 जनरेशन है। नेक्स्ट देख सकते हैं H310 चिपसेट है और 9 जनरेशन तक सपोर्ट कर सकता है इस मदरबोर्ड में। अब इसके बाद चलते हैं हम चिप्ट्रॉनिक्स कैबिनेट के बारे में। इस कैबिनेट का देख सकते हैं हम अमेज़ॉन में मैंने खोल रखा है। इसका प्राइस है 2100 रुपया, जिसे मैंने बताया था। इसमें एक कूलिंग फैन विदाउट RGB और पहले से लगा हुआ रहता है, और आगे तरफ RGB लाइटिंग देख सकते हैं, और टेम्पर्ड ग्लास है साइड में। बस इतना ही। और कूलिंग डिज़ाइन है। इसमें एक चीज़ कमी है, जो कि है रीसेट स्विच की, उसको छोड़कर सब कुछ है। इसमें देख सकते हैं
फ्रंट डुअल RGB स्ट्रिप है, RGB कंट्रोल स्विच टू चेंज द RGB लाइट है, सपोर्ट ATX MIPX मिनी ATX मदरबोर्ड सपोर्ट करता है जो कि हमने चूज़ किया है। फुल एलाइन साइड पैनल है, इसमें 3.0x1 है, 2.0x2 है, देख सकते हैं। अब नेक्स्ट कंपोनेंट के बारे में चूज़ बोले तो प्रोसेसर का देख सकते हैं। इस प्रोसेसर में हमने जो चूज़ किया है प्रोडक्ट कलेक्शन का इंटेल पेंटियम गोल्ड प्रोसेसर सीरीज़ है तो हमने चूज़ किया है। नेक्स्ट है कोड नेम, प्रोडक्ट फॉर्मली कॉफी लीक एक्सएल डेस्कटॉप के लिए है। प्रोसेसर नंबर जो कि 5th जनरेशन का हमने चूज़ किया है। स्टेटस है लॉन्च किया गया डेट है फरवरी 2019। यूज कंडीशनर PC क्लाइंट और टैबलेट तीनों में आप यूज कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट पिक्चर है, इसमें आपको 2 कोर 4 थ्रेड्स प्रोसेसर बेस फ्रीक्वेंसी देता है 3.80 GHz। केस मेमोरी 4 MB इंटेल स्मार्ट केस है। बस स्पीड है 8 GB/s, TDP 54 वाट। इसमें एम्बेडेड ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। डाटा शीट है, इसमें देख सकते हैं आप खोल के और देख सकते हैं। मैक्स मेमोरी साइज 64 GB है। मेमोरी टाइप DDR4 है। मैक्स मेमोरी चैनल 2 रैम के स्लॉट है। मैक्स मेमोरी बैंडविड्थ कितना GB है। ECC मेमोरी सपोर्ट यस। तो प्रोसेसर में ग्राफिक्स कार्ड लगा हुआ है। इंटेल UHD ग्राफिक्स 610 है। ग्राफिक्स बेस फ्रीक्वेंसी 350 MHz है। ग्राफिक्स मैक्स मेमोरी फ्रीक्वेंसी 1.05 GHz है। ग्राफिक्स वीडियो मैक्स 64 GB है। 4K सपोर्ट यस एट 60 Hz। नेक्स्ट रेजोल्यूशन एंड ऑन HDMI 4996 × 2304 देख सकते हैं। रेजोल्यूशन इसका डायरेक्ट एक्स सपोर्ट है। इसके बाद आप देख सकते हैं इंटेल क्विक सिंक वीडियो ऑप्शन है। इंटेल इम्प्रूव 3D टेक्नोलॉजी यस है। इंटेल क्लियर HD टेक्नोलॉजी यस है। इंटेल क्लियर वीडियो टेक्नोलॉजी यस है। उसके बाद नेक्स्ट पिक्चर है हम लोगों का, क्या इस प्रोसेसर में डिस्प्ले सपोर्टेड है यस। 3 डिस्प्ले सपोर्ट कर सकता है। डिवाइस ID है इतना। स्केलेबिलिटी है 1 सिस्टम ओनली, दूसरी सिस्टम में चल सकता है। इस प्रोसेसर PCI एक्सपेंस रिवीजन 2.0 एक्सपेंस कॉन्फ़िगरेशन अप टू इतना। मैक्स PCI लेंस 16 पैकेज साइज इतना। इंटेल ऑक्टेन मेमोरी सपोर्ट यस। इंटेल टर्बो बूस्ट टेक्नोलॉजी नो। इंटेल V Pro प्लेटफॉर्म एलिजिबिलिटी नो। इंटेल हाइपर थ्रेडिंग टेक्नोलॉजी यस। इंटेल वर्चुअलाइजेशन टेक्नोलॉजी यस। इंटेल वर्चुअलाइजेशन टेक्नोलॉजी फॉर डायरेक्टेड यस। इंटेल PTX विथ एक्सटेंडेड पैकेज टेबल यस। इंटेल ट्रांसलेशन सिंक्रोनाइजेशन एक्सटेंशंस जो भी होता है नो, इसमें सपोर्ट नहीं है ये। इंटेल 64 बिट यस। इंस्ट्रक्शन सेट 64 बिट यस। इंस्ट्रक्शन सेट extensions Intel SSE 4.1 Intel SSE 4.2 idle state yes. Enhance Intel speed state technology yes. Next Intel AES new introduction yes. Security yes. Intel software card extensions yes with Intel Me. Intel memory protection extensions yes. Intel OS guard yes. Intel trusted execution technology no. Execute disable bit yes. Intel boot guard yes. तो देख सकते हैं आप प्रोसेसर को। और एक बात बोलना भूल गया हूँ कि आप मैं इसका कैलकुलेट करके दिखाना भूल गया था, आपको कैलकुलेट करके दिखा देता हूँ। तो हमने कैलकुलेट किए हैं, तो चलिए कैलकुलेट देख सकते हैं। इसमें पूरा लिखा हुआ है आपका 25,548 रुपीज़ टोटल होता है। आपको कीबोर्ड माउस ऐड नहीं किए हैं, इसलिए इसमें इंक्लूड कीबोर्ड माउस नहीं है, तो आप इंक्लूड कर लीजिएगा और आप कीबोर्ड माउस ऑफलाइन मार्केट में परचेस कीजिए। तो बाय दोस्तों, इतना ही आज के लिए। सी यू अगेन ऑन नेक्स्ट वीडियो।